अरे सुनो, अगर तुम्हारा भी कभी मन किया है ना एक पेट पैरट पालने का, लेकिन कोई ऐसा वैसा तोता नहीं। जरा सोचो, तुम सुबह सुबह उठो और क्या देखो, एक इतना बड़ा एकदम कलरफुल तोता तुम्हारे गांव में टहल रहा है। बच्चे तो खिलखिला रहे हैं, बड़े लोग एकदम अमेज्ड हैं, और तो और बिल्लियां भी एकदम क्यूरियस हैं। अपना ये फेदर्ड फ्रेंड है ना, उसे सबसे बातें करना और फ्रूट शेयर करना बड़ा अच्छा लगता है। भाई, किसने सोचा था कि एक तोता इतनी सारी जॉय ला सकता है। स्टे ट्यून्ड हमारे इस जायंट गेस्ट के साथ और भी फन के लिए।